तो है गाइस, वेलकम टू ब्लीचिंग प्लांट। तो आज हम सीधा टू में ब्लीचिंग प्लांट को ठीक है कैसे कंक्रीट होता है, सीमेंट कैसे कैसे एक्सेट्रा सब ऐड करेंगे हम। देख लो वीडियो को अच्छा लगता है लाइक शेयर करो, नहीं तो जय मां काली का नाम लेके स्किप कर दो। ठीक है, थैंक यू फॉर वाचिंग। वाह, तो आप लोग को दिखाई दे रहा है रिबन, ये सब हमारा कंक्रीट हो, बाली हो, कच्चा हो, जो भी कुछ है वो ला के यहाँ पे गिरा है। ठीक है, तो ये बेल्ट के साइड मोटर लगा है, मोटर के साइड इधर दिखाई दे रहा है आपको, यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके ऊपर ले जाएगा, मिला के आएगा, इधर डालेगा, जैसे धीरे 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 ऊपर जब उतरेगा तो अपने कंक्रीट और बाली पूरी सबको आ रहा है, तो थोड़ा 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 लेके जाएगा यहाँ तक लेके जाएगा। ठीक है, यहाँ पे एक ऑपरेटर है, वो देखिएगा पत्थर वत्थर दिखा देगा वाले के अंदर, वहाँ पे लाइट में दिखाई दे रहा है यार, ठीक करने का बहुत मजा वीडियो को अच्छी लगेगी, देखोगे आपको अच्छा लगेगा। ठीक है, नहीं देखोगे तो ऐसे ठीक करोगे, वो बकेट देगा यहाँ पे, ये पाइप सीमेंट का पाइप ले सकते हो, अब किसी चाहे अमदू जगह ले सकते हो, डबल ब्लू का ले सकते हो, जो भी सुविधा आप ले सकते हो। फिर ये आपको दिखाई दे रहा है, इसको बोलते 5 मिक्सचर मशीन मिक्स होकर ये देगा, ये 5 पाइप के साथ द्वारा जो भी है ना, वो मिक्सर मिक्स होके फिर देगा फ्लाइंग बटन। फिर इधर हमारा लेबर वेबर सब कुछ लेते हैं, तो देखेंगे कुछ हो गया कुछ नहीं हो गया, ऑपरेटर वॉपरेटर सब कुछ। ठीक है, साथ में तो ये है हमारा साइड सुपरवाइजर, ब्लीचिंग प्लांट का सुपरवाइजर, जो कुछ है इसको पता है, इन लोग पता है। ठीक है, तो सुपरवाइजर ये बोले अच्छे से वीडियो उतार लेना। ठीक है, तो बोला नहीं यार कुछ मत करना, मैं रिपोर्टर नहीं हूँ, मैं यूट्यूब बना रहा हूँ। ठीक है, अच्छी लगे तो लाइक करना। बोला कि चैनल दिखाओ। ठीक है, इनको पूछ के वीडियो बनाना है। इधर कोई भी आप ऐसे वैसे वीडियो बना नहीं सकते बिना पूछताछ करके। ठीक है, नहीं तो पछताओगे यार। देखो आराम से लेके आएगा हमारा लिगम, इसको क्या बोलते हैं पता नहीं, आपको तो पता होगा, मैं तो बोलता हूँ जेसीबी। ठीक है, ओरिजिनल जेसीबी जैसे लेके आएगा, उसका मेजरमेंट रहता है। ठीक है, कितना कितना ये आ रहा है, हम देखेंगे, उसके लेबर भी लेता है। ठीक है, साइड सुपरवाइजर है और लेबर आ रहा है, दांत दिखा रहे हैं, तो मस्त दांत कोलगेट एक्सप्रेस से यूज़ कर रहे हैं दांत घसने के लिए। ठीक है, मैं तो डाबर रेड पेस्ट यूज़ करता हूँ, तो मेरा दांत वाइट नहीं होता है। ठीक है, देखो यहाँ पे जो पट्टा लगा है ना, ये पट्टा इधर जो दे रहा है वाले, इधर एक जैसे पाइप पता है आपको, प्लास्टिक पाइप। देखो तो इससे थोड़ा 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 करके ऊपर जाएगा, बेल्ट खींचते रहेगा, थोड़ा ऊपर जाएगा, जो भी वहाँ पर दिखाया था ना आपको, वहाँ पर। ठीक है, देखो थोड़ा एंजॉय करेगा।
ज़्यादा नहीं बोल सकता, गला कुछ गया है, खाना पड़ेगा, ठीक है। थैंक यू फॉर वाचिंग। ला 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 ला। वेलकम टू रोमी गोल्ड आप। रोमी गोल्ड आप गोटे एमती प्लाटफर्म जमीक आप सबकि इनकम करेंगे, ठीक अच्छे। तो ध्यान सहित खेलतु, एंजॉय करूँ। ये फ्री बोनस आपको 51 टंका मिल से 51 टकर आपको कराया पड़ो 250 टंका। तापर आप चाहिए जब विड्रो करेंगे 100 टंका, ठीक अच्छे। खेलतु, एंजॉय करूँ। ये इन्वेस्ट किसी करार ना, ठीक अच्छे। आप हिसाब से खेलेंगे, एंजॉय करेंगे। थैंक यू। तो मैं साइड स्प्रेज का अनुमति लेके सीधा आ गया हूँ उधर बीच में, जैसे जो वाइब्रेट लगा वाइब्रेट होगा तो अभी ये नीचे जाएगा, उसके साथ साथ बेल्ट के साथ ऊपर लेके जाएगा, ठीक है। देखो वाइब्रेट भी लगा है, ये ला के इधर डालेगा तो वाइब्रेट करेगा, तो ये नीचे नीचे जाएगा। इधर वीडियो बनाना अलाउ नहीं है, लेकिन मैं सलाह गलत से पूछ गया हूँ। साइड से बनाने की दिक्कत नहीं, ध्यान से बनाना, चोट ना लगे, ठीक है। तो फिर हमारा ये साइड सुपरवाइजर आपको बताया था, और ये वाटर था। वाटर किसे सप्लाई आएगा, कितना % वाटर आएगा, कितना % सीमेंट आएगा, ये सब ऊपर का मशीन करते हैं। यहाँ पे हमें मिक्सर मशीन है, ये देखिए तो माल जाएगा, ये देगा इसको, ठीक है। इधर मिक्स हो सीमेंट इधर से जाएगा, पानी जाएगा, मिक्स हो तो फिर डिस्क्रिप्शन में डाल के आप देते हैं। फिर ये मिक्सर होने के बाद इसको देते हैं, ठीक है। इसका नाम है फाइव। जब फूल हो जाएगा देखना ये कैसे जाते हैं, क्योंकि सारा करते हैं सब ध्यान से लास्ट तक देख रहे हैं। तो हमारा ब्लीचिंग प्लांट दे रहा है ये जो सीटेज है ना, इसको बोलते हैं फ्लाइंग बकेट, ठीक है। तो ये फ्लाइंग बकेट को जो ऊपर मिक्सर मशीन से मिक्स होके फिर ये फ्लाइंग बकेट को दे रहा है, ठीक है। देखो अभी फ्लाइंग बकेट वहाँ पे जो नीला पाइप दिखा रहा है, इससे ये फ्लाइंग बकेट में आ रहा है, ठीक है। वही फ्लाइंग बकेट जैसे फुल हो जाएगा तो वो जाने लगेगा, देखिए। नहीं उसको भरने में कितना टाइम लगता है? अरे ब्रो सुशील है, वो भरने में कितना टाइम लगता है? 5 मिनट। ये जो फ्लाइंग बकेट है ना, इसको पूरा भरने में 5 मिनट लगता है। 5 मिनट बाद फिर ये चलने लगेगा। तो इतना वक्त नहीं है, इसीलिए मैं इसको स्किप करता हूँ वीडियो को, ठीक है। तो अभी 5 मिनट हो गया है। देखिए हमारा ऊपर एक सुपरवाइज़र है, वो बोलेगा अभी खींचो, तो उधर से एक रिमोट है, रिमोट को ऑन कर देंगे तो ये जाने लगेगा। देखिए धीरे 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 जाने लगेगा। फिर जितना भी माल उधर गिर रहा है ना, उसको फिर बाद में सफाई किया जाएगा। देखिए पूरा एकदम धीरे धीरे जा रहा है। और अंदर का वीडियो मैं बाद में आपको दिखा लूँगा, ठीक है, 2 मिनट बाद। ये जो डब्बा आप लोगों को दिखाई दे रहा है, ये एक केमिकल है, वो सीमेंट के साथ ऐड होता है मजबूती बढ़ाने के लिए। एडमिस्टर क्या बोलते हैं इसको, दिखाई नहीं दे रहा है ठीक से, थोड़ा पास जाके देखना पड़ेगा। देख लीजिए, पढ़ लीजिए। ये ऑयल का इधर यूज होता है, इधर जाने का मना है, तो ऊपर नहीं जा सकते हो आप बिना अनुमति के, ठीक है। तो ये स्विंग शटर मशीन है, इसको बोलते हैं हम ब्लीचिंग प्लांट। देखिए ये जो बड़ा बड़ा आपको दिखाई दे रहा है, ये बड़ा बड़ा आप लोग को पता होगा कि ये क्या है, इसका कैसे यूज किया जाता है। देखिए ये जो है, ये सीमेंट है। आप चाहें तो अंबुजा का सीमेंट ये वाला में ले लिया, तो दूसरे में ले लोगे डबल बुल का, और तीसरे में ले लोगे और कोई चीज़ का सीमेंट। फिर वो देखेंगे कौन सा स्ट्रांग है, कौन सा सही आ रहा है, माल कौन सा सही हो रहा है, वो देख के आप यूज करोगे। देखो ये पाइप है, कनेक्शन है ये CO के ब्लीचिंग प्लांट के साथ। एक एक जाके टेस्टिंग होगा, जो अच्छा सीमेंट रहेगा उसकी माल मतलब स्लैब तैयार किया जाएगा, ठीक है।
तो इधर जाने के लिए मना है। देखो ये जो रेड कलर का लिखा है ना, तो अंदर नहीं जा सकते हो बिना अनुमति के, ठीक है। ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं बना रहे हो, अगर पसंद आई होगा तो और कुछ जानना है तो कमेंट कर सकते हो। मैं आपको अपने सुपरवाइजर दिखाई दिया था ना, वो सुपरवाइजर से पूछ के एकदम क्लियर हो जाऊंगा, ठीक है। देखिए नीचे से किसी स्टैंड बनाया है, और ये है ना, ये हमारा सीमेंट गोदाम है। सीमेंट गोदाम से इधर से वो सीमेंट जाता है वहाँ पे। कनेक्शन देखो, पाइप का कनेक्शन हुआ है। ये हमारा गाड़ी आया था, सीमेंट अनलोड हो गया है। देखिए एकदम पूरा धुआं धुआं हो गया है सब कुछ, ठीक है, धुआं धुआं हो गया है। अभी सीमेंट कैसे जा रहा है वो दिखाने के लिए गाड़ी जाएगा, उसके बाद मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, ठीक है। 2 मिनट रुकिए। तो 2 मिनट में सक्सेस होगा तो देखिए सीमेंट जो गाड़ी आया था ना, यहाँ से सीमेंट जाता है। देखिए ये सीमेंट गोदाम पूरा भारी है, एकदम फुल है सीमेंट। यहाँ सीमेंट की बोरी अंबुजा की दिखाई दे रहे हैं आप लोग को, अंबुजा सीमेंट की। देखो ये अंबुजा सीमेंट दिखाई दे रहा है ना आप लोग को, ये अंबुजा सीमेंट इसमें डाला गया है। इसमें डाल के फिर वो देगा इसको देगा, फिर देगा इसको। एक एक अलग अलग है, अगर ये वाला चलता होगा तो इसमें ही चला जाएगा, ये आसान भी रहेगा इससे आसान चलने के लिए। ये सीमेंट गोदाम है, बाकी सब बाहर का चीज़ मैं बाद में दिखाता हूँ। और ये क्या चीज़ है ये सुपरवाइजर सर को मैं पूछ के बताता हूँ आपको, ठीक है। और ये है कंप्रेसर, ये ड्रग क्लीनर है, ड्रग्स है ना। ये मशीन का नाम है डस्ट क्लियर। तो ये मेरा दोस्त है, ये बोल्ट को खोलता है, हर 40 मिनट में इसको खोला जाता है। ये बोल्ट किस चीज़ का काम आता है पता है आप लोग को? ये जब स्लैब सूख जाएगा ना, तो ये कैसे यहाँ से उठा के लेके जाएंगे। वहाँ जो ये पटरी दिखाई दे रहा है आप लोग को, ये पटरी से गेंट्री चलता है, ठीक है। वो गेंट्री आएगा, इसमें क्लाम लगेगा, ये इसको पूरा निकाल दिया जाएगा। ये क्लाम से इसको निकाल के फिर इसको खोल के फिर इधर निकाल दिया जाएगा। फिर देखो चारों साइड ऐसा है ना, इधर चारों साइड इसको पूरा ऊपर उठा के आराम से ध्यान से फिर वहाँ जाके रखा दिया जाएगा। देखो वहाँ पे देखो इधर टंकी है, वहाँ पे जाके रखा दिया जाएगा, रख देंगे जाके, ठीक है। तो देखिए बाहर से आपको दिखा रहा था ना, इस सुपरवाइजर हाथ हिला दिया, फिर ऐसे देखो आने लगेगा। आजा मेरी राजा, धीरे धीरे आजा। देखो ये एकदम पूरा धीरे धीरे आएगा। इसका स्पीड कम से कम मिनिमम कितना रहता होगा, 5 या 6, नहीं तो 10, 10 रहता है, तो ज़्यादा नहीं रख सकते इसको। फिर भी ये इसका नाम है फ्लाइंग बकेट। तो ये ऊपर ही उड़ के आ रहा है, देखो इसका नीचे कोई भरोसा नहीं है। और ऊपर से ही आएगा, धीरे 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 करके आएगा। तो आना पड़ेगा, बहुत लंबा सफ़र है उसका, ठीक है। लंबा मतलब इतना ही लंबा, ज़्यादा नहीं। तो हमारा फ्लाइंग बर्ड अपने मुकाम तक आ गया है, ठीक है। एकदम पूरा धीरे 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 आ गया है। 10 फीट यहाँ आएगा तो 5 स्पीड हो जाएगा, फिर ऐसे धीरे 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 जाएगा, ठीक है। क्या रे
ये इधर ये काम बहुत करता है, बहुत अच्छा काम करता है। ठीक है, तो आपको वहाँ पे दिखाया ना कैसे बनता है। इसको हम 12 घंटा नहीं, ऐसे कुछ 14 घंटा या 48 घंटा ऐसे कुछ रखते हैं। उसके बाद ये बन जाता है ऐसा। देखो यहाँ पे जो है ना, ये यहाँ पे पटरी बैठा है। ठीक है, इधर ही पटरी बैठेगा और ये स्लैब बन जाएगा, पूरा एकदम रोक के हो जाएगा। ठीक है, फिर देखिए वहाँ पे जो बोल खुल रहा था ना मेरे भैया, ये देखो 2 है और इधर 2 है और फिर यहाँ पे 2 और कोने में 2। और ये मेरा दोस्त है, मेरे जिगरी यार है, ये मुंह नहीं दिखा रहा है। अरे मैं भी ऐसा हूँ रे, लेबर ही रहेगा, इसमें क्या जाता है। तो उसको कैसे लाया जाता है, ये हमारा इसमें प्रमुख भूमिका करता है URB। इसका नाम क्या है, ये 12 टन का उठा सकता है। देखो अभी ये केज शिफ्ट कर रहा है, ये ट्रैक है। ठीक है, ये क्या करेगा, उधर जो दिखाई दे रहा है ना चारों, ये चारों लगेगा यहाँ पे। देखो 1, फिर उधर 1, फिर इधर 1, फिर इधर 1, 4 लग गया। फिर ये जो है ना, ये दिखाई दे रहा है, ये इसके साथ आएगा वो होल। आप लोगों को पता नहीं समझोगे कि ये होल से कैसे ये लगाएंगे, यही समझ सोच रहे हो ना। देखो चारों साइड 1, 2, 3, ये 4 चारों है ना, इसको कैसे हम जॉइन करेंगे आपको दिखाता हूँ। इधर ही है, देखो कर रहे हो आप यहाँ पे। तो इधर कुछ तार बार टूट गया है, तो उधर खड़ा होकर उसको वहाँ पे लगा देना। तो आप नीचे गिरोगे तो डोली, पता है वो डोली, उस डोली जैसे अटक के रह जाओगे। तो वो सब छोड़िए, ये तो दिखा लिया। जो चारों होल आपको दिखाई दिया था ना, चारों साइड है। देखो ये यहाँ पे लगेगा, यहाँ पे लगेगा, ये हो गया होल हो गया। देखिए ये हो गया, ये चारों साइड लगा दिया, 1, 2, 3, 4। एक स्लैब में चारों को लगा देना, जो बोल्ट के साथ कनेक्शन रहेगा, सही बोल्ट है कि नहीं देखना, उसके बाद लगाना। ठीक है, तो लगा दिया आप, तो उसका काम है ये ऐसे जैसे ऊपर ले रहा है ना, जैसे ये ऊपर लाएगा, वहाँ से उठाएगा धीरे से, फिर ऐसे ऊपर करके लाएगा, लाके यहाँ पे रखेगा। फिर हमारा जो बंदे हैं उसको मेजरमेंट करेंगे, जो कुछ है सब कुछ करके ओके है कि नहीं, क्लाइंट आएंगे पास करेंगे और ओके होगा तो ओके करके उसको क्यूरिंग टैंक पे ले जाएंगे। क्यूरिंग टैंक का वीडियो आपको बाद में दिखाता हूँ। ठीक है, पहले और एक चीज़ आपको दिखाना चाहता हूँ कि वो उधर से कैसे उठाते हैं। हमारा भैया लोग उठाते हैं। ठीक है, इसके लिए हमको एक मशीन, क्या बोलते हैं, गेज चाहिए, गेज, जैक गलत हो गया, जैक चाहिए। तो इसको बोलते हैं कि जैक। ठीक है, आपको तो पता होगा, इसको लूज करना है तो ये नीचे आ जाएगा। ठीक है, वहाँ पे क्लैम्प करके इसको ऐसे करेंगे, ये जो है ऐसे करने से ये ऊपर आता है। कैसे, ऐसे हो जाएगा, पूरा हो जाएगा। फिर इसको 1, 2, 3 करके लेवल पे लाएंगे उस स्लैब को। ठीक है, लेवल पे ला के देखो इसे 4 है, 1, 2, 3, 4 है ना। ये मशीन से वो बोल्ट को टाइट किया जाएगा, ये मशीन से। इसका बैटरी अभी चार्ज में गया है, तो 4 मशीन, 1, 2, 3, 4। ये जो रॉड है ना, ये रॉड यहाँ पे घुसा दिया जाएगा। ठीक है, यहाँ पे घुसेगा, ऐसे करेंगे तो ऊपर आ जाएगा। ठीक है, और ये मेरा डिमोलिंग का एक बंदा है, ये आपको सब कुछ बताएगा। सोच रहे हो क्या इतना बताओगे तो ज़्यादा वीडियो हो जाएगा, आपके पास टाइम नहीं है इतना कि आप इतना लंबे वीडियो देख सको, इसलिए यहीं पे स्टार्ट करता हूँ। बाकी वीडियो आपको एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा। ठीक है, तो सीधा यहाँ पे आएगा। ठीक है, देखो क्लैम्प दिखाई दे रहा है, इसको पलट दिया जाएगा। वहाँ पे जो स्लैब इंस्पेक्शन होगा ना, वहाँ पे 2 क्लैम्प निकाल दिया जाएगा और इधर 2 ही रहेगा। देखो इसके जैसा ये उधर शिफ्टिंग होके वहाँ पे जाके रहेगा। ये टैंकी में 3 दिन रहेगा। ठीक है, चलो 12, 12, 26, 30 जितना होता है, 48 ऐसे कुछ घंटा रहेगा पानी में। ठीक है, उसके बाद पानी से निकल के जाएगा यहाँ पे, नहीं तो वहाँ पे देखो पूरा भर गया है। ये ऐसे ले रहा है एंट्री, ऐसे लेके जाएगा। ठीक है, ये ऑपरेटर हमारा ऑपरेटिंग करेंगे। तो एकदम ऐसे पूरा आराम से हमारा गारंटी लेके आएगा यहाँ पे।
ठीक है। ये एंट्री लेके आएगा इधर आराम से, ये पूरा साफ करके रखा है, देखो पूरा ठीक करके रखा है, ठीक है। और इधर पर हमारे भाई लोग बैठे हैं, इसको रखेंगे इधर। यहाँ से पटरी यहाँ सिर्फ शिफ्टिंग हो रहा है, ठीक है, क्योंकि हमारा ये जो पटरी है ये पूरा भर गया है, ठीक है। यहाँ पे देखो दो लाइन किया है, यहाँ पे पूरा भर गया है हमारा, ठीक है, इसे पूरा भर गया है। तो इसको हम दूसरी जगह शिफ्टिंग करें तभी तो उधर जो कास्टिंग हो रहा है बाहर ला के रख सकते हैं हम। इधर ज़्यादा हो गया हमारा, 13-14 हज़ार हो गया है, हमको बनाना है 48,000। फिर वो ऊपर जाएगा, ठीक है, फिर बुलेट ट्रेन चलेगा, फिर बुलेट ट्रेन दौड़ेगा स्पीड से। देखिए मेरा गले में थोड़ा हिचकिच आ गया है, इसके लिए अदरक खाना पड़ेगा, धीरे धीरे चबा चबा के, चॉकलेट जैसे खाते हैं ना ऐसे खाना पड़ेगा आपको, ठीक है। देखो ये हमारा ऑपरेटर भाई आराम से धीरे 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 धीरे, क्योंकि ये बहुत खतरनाक वाला काम है, आपको पूरा धीरे धीरे करना है। देखो ये इधर रिगर है, इसको बोलते हैं रिगर, ये देखेगा ऐसे लोकेशन देगा कि भाई इधर आओ, उधर जाओ, पीछे आओ, आगे लाओ, और फिर ऐसे करेगा, ठीक है। फिर हम इसको पूरा यहाँ से यहाँ तक लाने के लिए ये हमारा जो गेंट्री है ना, क्या बोलते हैं इसको, क्रेन बोलते हैं, ये आएगा कम से कम 15 मिनट लगेगा इसको यहाँ से यहाँ लाने के, कि ये बहुत खतरनाक चीज़ है। इसको बनाने में 2-3 लाख खर्च हो जाता है, इस लेबर फेबर सबका चार्ज लेके, ठीक है। तो इसलिए इसको पूरा ध्यान से रखना पड़ता है। इसलिए देखो इधर रबर भी बिछा दिया है, रबर भी है ना, रबर से आके आराम से रखेंगे। इधर फिर हमारा दो मैं एक हूँ और एक मेरा दोस्त है, वो एक इधर रहेगा उधर रहेगा। जो आपका रबर दिखाई दे रहा है आप लोग को, ये रबर इस साइड एक पकड़ेगा, वो इस साइड एक पकड़ेगा। तो देखिए एकदम पूरा धीरे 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 आ रहा है। देखो दोनों भाई हमारा पकड़े हैं, उधर एक भैया है और इधर भैया है। तो इसको धीरे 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 लाएंगे। हमारा ऑपरेटर है जो क्रेन ऑपरेटर है, ये पूरा एकदम धीरे धीरे चला रहा है। देखिए ये देखिए लोकेशन दे रहा है, देखिए ऐसे ऐसे करना मतलब है कि थोड़ा इधर आएगा, ऐसे ऐसे करने का मतलब है कि धीरे करो, ऐसे ऐसे करने का मतलब है कि इसको धीरे धीरे रखो। फिर रबर देना है, फिर ऐसे ऐसे उधर खींचना है, लेवल करना है ना इस साइड से, नहीं तो इधर उधर हो जाएगा तो फिर अच्छा दिखाई नहीं देगा। धीरे से हाथ कर देना है, काम ख़त्म हो गया। फिर ऊपर हमारा भैया बैठा है, ठीक है, भैया क्लाम लगा देंगे जैसे कि ये ना गिरे। देखो ऐसे रख दिया हम तो उसको गिर जाएगा ना, तो उसके लिए हमारा आता है क्या, सी क्लाम इसको बोलते हैं, सी जैसा होता है, देखो सी जैसा है, तो इधर लगा देंगे और दूसरे के साथ अटैच रहेगा, वो उधर ऐसे ही पहले से ही ऐसे ऐसे आएगा। तो जो पहले वाला स्लैब है ना, यहाँ से कनेक्शन होगा, ये वाला यहाँ पे नॉट बोल्ट का कनेक्शन होता है, तो वो नहीं गिरेगा। ऐसे पूरा मिट्टी के साथ लेवल होता रहता है तो चलेगा, ठीक है। उतना ही बस, ज़्यादा नहीं दिखाना। आपको बता रहा था ना उसके बारे में। देखिए यहाँ पे देखिए, ये दिख रहा है आपको, यहाँ पे देखिए कनेक्शन हुआ है, यहाँ पे ये बोल्ट के साथ कनेक्शन है, ये क्लैंप है, ये इसको पकड़ के रखेगा, ठीक है। बाकी यहाँ से सी क्लैंप लग के उधर जाएगा। देखो पूरा भर गया है, स्लैब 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 स्लैब, ट्रक स्लैब ट्रक स्लैब ट्रक स्लैब। बीच में ये क्या है सोच रहे हो ना, अरे ये पैनल है यार, वहाँ से करंट यहाँ पे आया है, इधर से अब कहाँ भी कुछ यहाँ पे काम चल रहा है, कुछ वहाँ भी पटरी बन रहा है, तो वहाँ पे जाएगा ये, ठीक है। थैंक यू फॉर वाचिंग माय वीडियो। जय मां काली। सोच रहे हो ना, सब लोग खुशी से रहो, एंजॉय करो। इसके लिए तो फिल्म में जाना पड़ेगा, फ्रेंड्स, इतना लंबा वीडियो में दूसरी वीडियो में। सॉरी सर यार, कोई गलत हो गया तो माफ़ी चाहता हूँ, ठीक है। अगर वीडियो को अच्छी लगी है तो लाइक करो, नहीं तो स्किप कर दो। जय मां काली की जय हो।